हेलो दोस्त, आप देख रहे हैं मोबाइल किंग यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है मaitree मनोहर। तो दोस्त, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ एक ख़ास चीज़। क्या है कि ना, अभी तो हर लोग के पास स्मार्टफोन होता है और उस स्मार्टफोन को अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैं एक बड़ा तरीका आपको बताऊँगा। तो वो क्या है ना, आपकी फ़ोन में जब इनकमिंग कॉल आता है तो उसमें साउंड या गाना ये बजता है, लेकिन मैं आज जो तरीका आपको बताऊंगा तो उस तरीका के जरिए आपके फ़ोन में जब भी इनकमिंग कॉल आएगा तो उसके गाना के साथ साथ उसमें वीडियो भी प्ले होगा और जो बहुत अट्रैक्टिव लगेगा। और जो कोई भी देखेगा वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि भाई ये कैसे किया। तो चलिए मैं पहले आपको एक डेमो दिखा लेता हूँ। ये है मेरा एक स्मार्टफोन और मैं इसमें एक कॉल करता हूँ अभी। तो आप खुद ही देख लीजिए कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। तो दोस्त, ये देखा, ये कितना अच्छा लग रहा है और जो कोई भी देखेगा वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि भाई ये कैसे आपने बनाया। तो दोस्त, इस तरह का एप्लीकेशन प्ले स्टोर में बहुत मिलता है, लेकिन कोई भी ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो ये जो एप्लीकेशन मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, ये एप्लीकेशन बहुत अच्छा काम कर रहा है और ये भी वो फैसिलिटी देता है कि आप जो नंबर में जिस गाना को, जिस वीडियो टोन को चाहे सेट कर सकते हो। तो दोस्त, अलग अलग कलर के लिए अलग अलग वीडियो टोन्स भी आप इसमें सिलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्त, ये बहुत ही बढ़िया तरीका है और अपने फ़ोन को अट्रैक्टिव बनाने के लिए कहाँ पे भी फ़ोन रखते हो, अगर कोई इनकमिंग कॉल आता है तो यहाँ पर जो वीडियो प्ले होता है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप अच्छा HD क्वालिटी का वीडियो अपलोड करके उससे रिंगटोन सेट कर सकते हो इस एप्लीकेशन के जरिए। तो ये बहुत अट्रैक्टिव है। तो आपको भी अच्छा लगेगा जब भी आपके फ़ोन में इनकमिंग कॉल आएगा तो वहाँ पर एक रिमिक्स या कुछ धमाकेदार वीडियो प्ले होगा, तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। जो कोई भी देखेगा वो मोबाइल से नज़र ही नहीं हटाएगा। तो दोस्त, चलिए शुरू करते हैं। आज शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूँ, अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरा नया आता हुआ वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरा जो वीडियो मैं अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन या उस वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्त, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। तो अगर पसंद आएगी तो एक लाइक भी जरूर देना। तो दोस्त, चलिए शुरू करते हैं आज के इस ट्यूटोरियल। लेट्स स्टार्ट। तो दोस्त, सबसे पहले आपको ओपन करना चाहिए प्ले स्टोर, और जैसे आप प्ले स्टोर ओपन करेंगे तो वहाँ पर आपको सर्च करना है Bing, VYNG। तो ये सर्च करेंगे, ये जो पहला वाला ऑप्शन आ रहा है तो उसे आपके डिवाइस में इंस्टॉल करना है। तो चलिए मैं उसे क्लिक कर लेता हूँ। और जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर इंस्टॉल लिखेगा, यह ऑलरेडी मेरे डिवाइस में इंस्टॉल है तो इसलिए ओपन दिखा रहा है। तो चलिए उसे ओपन कर लेते हैं। जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये पर्सनल इंफॉर्मेशन डिस्क्लोजर पर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, नहीं तो यहाँ पर सीधा ओके कर सकते हो। तो जैसे आप यहाँ पर ओके करेंगे तो यहाँ पर एक जनरल परमिशन दिखा रहा है, तो उसे आपको इनेबल करना है। तो चलिए मैं उसे इनेबल कर लेता हूँ। तो जैसे आप उसे इनेबल करेंगे तो यहाँ पर गेट स्टार्टेड एक्टिव हो जाएगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आपसे आपका नंबर पूछेगा, तो आप अपना नंबर एंटर कीजिए। नंबर एंटर करके यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे एक OTP जाएगा उस नंबर को, तो जैसे OTP जाएगा ये आपके नंबर उस एप्लीकेशन के साथ साइन अप हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं OTP जो आया तो उसे मैं एंटर कर लेता हूँ OTP को। सेवन 785607। तो मैं ये वेरीफाई हो गया। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन का सारा फीचर ओपन हो गया है। यहाँ पर देखिए दोस्त, कितने सारे वीडियो है और हर वीडियो को आप एक हर नंबर के लिए आप सेट कर सकते हो, या एक ही कलर ट्यून को, एक ही वीडियो कलर ट्यून को आप सारे नंबर के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप सेट जो भी जिस वीडियो चाहे आप सेट कर सकते हो, नहीं तो ये ऑटोमेटिकली रैंडमली हर कल के
हर एक कॉल में एक एक वीडियो प्ले होगा। तो ये मेरे को नहीं चाहिए। मेरा जो मन पसंदीदा वीडियो है तो उसे मैं वीडियो ट्यून बनाना चाहता हूँ। तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है कैमरा पर। तो वहाँ पर आपको ध्यान दें दोस्त, तो उस फाइल में ही जो वीडियो आप रखना चाहते हो तो उस वीडियो को उस फाइल में ही कॉपी करना है। तो ये ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, तो इसलिए कैमरा पर वो वीडियो दिखा रहा है। तो चलिए मैं उसे यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। तो यह है वो वीडियो जो वीडियो मैं चाहता हूँ कि मेरा इनकमिंग कॉल जब भी आए ये वीडियो प्ले है। तो यहाँ पर देखिए, ये ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सेट रिंगटोन हो जाएगा हर नंबर के लिए, नहीं तो आप किसी भी नंबर पर इस रिंगटोन को सेट कर सकते हो। ये ऑप्शन इस एप्लीकेशन में ऑलरेडी है। तो चलिए मैं उसे सेट पर क्लिक कर लेता हूँ। माई रिंगटोन पर क्लिक करूँगा तो जितने भी कॉल आएगा तो सारे कॉल के लिए उसी वीडियो प्ले होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। तो सेट करने के बाद यहाँ पर टेस्ट कॉल भी कर सकते हो। यहाँ पर टेस्ट कॉल पर क्लिक करेंगे तो ये जैसे कॉल आएगा तो किस तरह का दिखाएगा, तो ये आप यहाँ पर प्रीव्यू देख सकते हो। तो यहाँ पर देखिए कॉलर का नाम लिखेगा और यहाँ पर वीडियो प्ले होगा। तो चलिए मैं इसे बैक कर लेता हूँ। ये ऑलरेडी मेरा सेटिंग हो गया है। तो ये दोस्त था उस एप्लीकेशन का तो थोड़ा सा सेटिंग, तो जो मैंने अभी इसे कर लिया। तो ये दोस्त बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद आपके फ़ोन की जो अट्रैक्शन है बहुत बढ़ जाएगा। जो कोई भी देखेगा वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि भाई ये कैसे किया है, बहुत अच्छा लग रहा है और आपको ही बहुत अच्छा लगेगा। चलिए मैं एक बैक करके मैं एक दूसरे फ़ोन से उस फ़ोन को कॉल कर लेता हूँ, तो देखते हैं कि कैसा दिख रहा है। तो मैं अभी एक दूसरा फ़ोन से मेरा नंबर को कॉल कर रहा हूँ, तो देख लेते हैं कि ये कैसे लग रहा है। तो दोस्त अभी इसमें कॉल आने वाला है। तो दोस्त मैंने साइलेंट किया है तो इसलिए गाना नहीं बजा। तो मैं अभी और एक बार कॉल कर लेता हूँ। ये है ना बड़ी कमाल का एप्लीकेशन, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है। तो दोस्त उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपकी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो दिल से एक लाइक देना और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो दोस्त फिर मिलते हैं किसी एक दूसरे वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्त। और एक बात, ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना। दोस्त चलिए फिर मिलते हैं किसी एक दूसरे वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।